फ्रेंड्स, वेलकम माय चैनल टेक्निकल सपोर्ट 10 पर आपका स्वागत है। आज एक ऊपर का वीडियो लेके आया हूँ। देखिए, ये आपका इंटेक्स का 4.1 स्पीकर है। ठीक है, इसका प्रॉब्लम हो रहा है, दोनों आउटपुट नहीं दे रहा है। दोनों स्पीकर, 4 स्पीकर है, दोनों स्पीकर आउटपुट नहीं दे रहा है। और क्या हो रहा था, इसका नॉइज़ हो रहा है, बहुत सारा साउंड हो रहा है। जो आपको स्पीकर लगाएंगे करंट में तब से शुरू हो जाएगा। ये देखिए, ये ऑन हो गया और आपका देखिए साउंड शुरू हो गया है। ये धीरे धीरे और भी ज़्यादा होगा। ठीक है, काम हो रहा है, बज रहा है, फिर भी ये देखिए इससे साउंड हो रहा है। ठीक है, ऐसे धीरे धीरे और भी ज़्यादा होगा। बहुत ही दिक्कत वाली बात है, गाना सुनने में नॉइज़ आ रहा है। ठीक है, और आपको दिखा भी रहा हूँ। देखिए, इसके 4 पोर्ट है, दोनों इनपुट है, ये 4 आउटपुट है। ठीक है, हम इस दोनों में लगाएंगे तो इस दोनों में साउंड थोड़ा सा, कस्टमर बोल रहे थे दोनों में थोड़ा सा साउंड कम हो रहा है, ये दोनों में। ठीक है, आपका देखिए एसएल और एसआर जो होता है, ये थोड़ा सा साउंड कम हो रहा है। ठीक है, चलिए ला के पहले चेक कर लेता हूँ। ठीक है, उसका पहले ऑक्स केबल हम लगा देता हूँ। कहाँ गया ऑक्स केबल? ये देखिए, ऑक्स केबल मिल गया। ये आपका ऑक्स केबल का रेड में रेड, थोड़ा सा, और वाइट में वाइट मैंने लगा दिया। लगाने के बाद देखिए, मेरे लैपटॉप है, चल रहा है। ठीक है, इसके हम साथ कनेक्ट करेंगे। ठीक है, यहाँ पे लगा देंगे। ये देखिए कनेक्ट हो रहा है, साउंड भी हो रहा है। ठीक है, देखिए, हाँ, ये लगा दिया। उसके बाद देखिए, इसको हम चालू भी कर देंगे। ठीक है, चालू करने के बाद आपको दिखाता हूँ। देखिए, थोड़ा टाइम चलाया है, 2-5 सेकेंड होगा। देखिए, इसका साउंड ज़्यादा हो गया। और क्या हो रहा था, हमने बोला था ना, एसएल और एसआर जो है उसमें साउंड लो हो रहा है और एल में ये ज़्यादा हो रहा है। इससे देखिए, लो तो होगा, ये इतना नहीं, जो आपका लो मतलब बहुत ही लो है। ठीक है, चलिए, और ये जो साउंड हो रहा है, ये ज़्यादा का ज़्यादा आईसी का प्रॉब्लम है। चलिए, अंदर जाके आपको फिर से थोड़ा सा गाना बजा के सुना देंगे। सब कुछ ओके है, मतलब ये साउंड थोड़ा है। ठीक है, ये नॉइज़ है। देखिए, ज़्यादा गाना नहीं सुना सकते, नहीं तो स्ट्राइक आ जाएगा। देखिए, ऐसा साउंड तो अच्छा हो रहा है, मतलब दोनों का साउंड अच्छा हो रहा है, दोनों लो हो रहा है, और ये नॉइज़ है। यही है कस्टमर का प्रॉब्लम। चलिए, इसको खोल के आपको दिखाता हूँ क्या प्रॉब्लम हुआ है और आपको क्या चेंज करना पड़ेगा, वो दिखाता हूँ। चलिए, देखिए दोस्तों, ये तो हमने खोल दिया। खोलने के बाद देखिए, स्पीकर ना लगा के आपको चेक करना है जो साउंड कहाँ से आ रहा है। देखिए, स्पीकर हमने नहीं लगाया। लगाने के बाद देखिए, हम अब लगाएंगे कान में, तो देखिए थोड़ा सा चलते चलते इससे साउंड ज़्यादा देगा। देखिए, शुरू हो गया इसका आवाज़। ठीक है, मतलब ये ऊपर का जो आईसी है वो आईसी का प्रॉब्लम होगा। ये देखिए, तीनों आईसी लगा है, 1 2 3, तीनों आईसी में आपको देखना है ऊपर का आईसी कौन सा है, उसको पहले चेक करना। ठीक है, उसको पहले आपका ट्रैक देख के मिलाना पड़ेगा। मिलाने के बाद आपको उसको चेंज करना पड़ेगा। चेंज करने के बाद चेक कीजिए, तो आपका ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। ये आईसी जो है ज़्यादा कहते हैं 30-40 रुपये में एक मिल जाएगा, 2030। ठीक है, हमारे यहाँ पे तो यही मिलता है। कभी कभी किसी के पास कम भी हो सकता है, मालूम नहीं। ठीक है, देखिए, साउंड ज़्यादा हो रहा है, धीरे धीरे ज़्यादा हो रहा है। ठीक है, मतलब आपको देखिए कोई स्पीकर नहीं लगा है, इसलिए ये साउंड ज़्यादा हो रहा है। मतलब ये ऊपर का प्रॉब्लम है, ये जो अंदर ऊपर है। देखिए, आपको दिखाता हूँ, तो देखिए, जूम आउट कर लेता हूँ। देखिए, उसका अंदर ऊपर है, दिखाई दे रहा कि नहीं मालूम नहीं पड़ रहा है। देखिए, इसका अंदर ये ऊपर है। ठीक है, ऊपर का साउंड हो रहा है। ठीक है, चलिए पहले हम चेक कर लेता हूँ।
कौन सा है, ठीक है, ऊपर का जो आईसी है कौन सा है, उसको हम चेंज करने की कोशिश करता हूँ। चलिए, ये तो हमने कान से हटा दिया। हटा देने के बाद आपको देखिए ऊपर का लाइन कहाँ से आया है। आपका देखिए ये जो बोर्ड है, बोर्ड में भी लिखा रहता है कौन सा ऊपर है। देखिए ये वाला देखिए ऊपर लिखा है, यहाँ पे देखिए ऊपर लिखा है, दिखा दे रहा ना, थोड़ा सा इसका देखिए ऊपर लिखा है, मतलब ये वाला ऊपर का है। चलिए इससे थोड़ा सा दूसरी तरफ कर लेता हूँ। आपको तो दिखा है ये वाला ऊपर है, ठीक है, लिखा है, इसके मतलब ये दोनों ट्रैक ऊपर का है। आपको क्या है, मीटर में आपको मीटर को बाजार मोड में रख के आपको चेक करना है। कौन सा दोनों बोला था, ये दोनों, ठीक है, ये दोनों ऊपर का है। देखिए ये दोनों ऊपर का है। चलिए इधर से ट्रैक लगा के देखिए, यहाँ पे यहाँ से छोड़ के यहाँ पे लगा के यहाँ तक भी आया है, एक छोड़ के यहाँ तक आके यहाँ आएगा, ठीक है। ये ग्राउंड का है इसलिए इसे दिखा रहा है, ठीक है। चलिए दूसरी तरफ देखता हूँ, ठीक है, इसको देखता हूँ। यहाँ से लेके यहाँ पर देखिए ये आईसी में आया, मतलब ये वाला आईसी है जो 5 पिन का आईसी है, वो आईसी में। इधर देखिए, इधर नहीं, कोई भी शॉर्ट नहीं है, देखिए कोई भी शॉर्ट नहीं दिखा रहा है। शॉर्ट मतलब एक ट्रैक है इसलिए शॉर्ट, कंपोनेंट शॉर्ट नहीं है। देखिए इधर आएंगे तो ये मतलब ए वाला आईसी है, ऊपर का आईसी है, इसको हम चेंज करेंगे, ठीक है। चेंज करने के बाद आपको चेक करके दिखाता हूँ। और दोनों जो साउंड लो हो रहा है उसका की प्रॉब्लम वो आईसी होता है, ज़्यादा से ज़्यादा वो आईसी होता है, वो आईसी चेंज करके हो जाएगा। पहले इसको हम चेंज करके देखता हूँ, ये हो जाएगा तो उसको भी कर देंगे, ठीक है। चलिए पहले ये डीसोल्डरिंग ऑयल लेना है, उसको थोड़ा सा पेस्ट लगा के ऐसे पकड़ के जो शोल्डर है उसको खींच लेना है, नहीं तो आपको ट्रैक ये दिल्ली का है, ये ट्रैक अच्छा नहीं होता, इसका ऊपर का ख़राब हो जाएगा ट्रैक जो है, ठीक है। देखिए तो हमने कर दिया, डिसोल्डरिंग कर दिया। तो इससे हम इसका जो स्क्रू है उस स्क्रू को हम हटाएंगे। देखिए स्क्रू को खोलने के लिए बहुत सारा प्रॉब्लम है इसका। पहले बोर्ड जो है, ये बोर्ड को ही बाहर निकालना पड़ेगा, ठीक है। पहले बोर्ड को बाहर निकालता हूँ फिर आपको दिखाता हूँ, नहीं तो बड़ा वीडियो हो जाएगा, ठीक है। देखिए ये बोर्ड को हमने बाहर निकाल दिया। निकालने के बाद जो ये स्क्रू है, ये स्क्रू को यहाँ से खोलना पड़ेगा, ठीक है। इसको हमें थोड़ा सा रखिए, खोल जाएगा। देखिए खोल दिया, ठीक है। दिल्ली का है स्पीकर, इसलिए इतना भी अच्छा नहीं होता, ज़्यादा से ज़्यादा ये साउंड करता ही है, थोड़ा साउंड रहता है। देखिए ये वाला जो आईसी है, दिखाई दे रहा नहीं क्या, 2030 इसका नंबर है, ठीक है। आईसी 2030 2030 है। चलिए आप एक 2030 ले लेता हूँ, लेके आपको दिखाता हूँ लगा के, ठीक है। चलिए देखिए दोस्तों, ये आपका 2030 एक ले लिया, ठीक है। और आप 2030 का पास आप 2050 लगा सकते हैं, ठीक है। 2050 का वो इससे अच्छा है थोड़ा सा, ठीक है। देखिए 2030 और 2050 आप लगा सकते हैं तो ज़्यादा दिन चलेगा वो। चलिए इस पर थोड़ा सा आपका हीट सिंक पेस्ट लगा लेता हूँ, ठीक है। पेस्ट लगाने के बाद वहाँ पे लगा देंगे।
थोड़ा सा, ज़्यादा नहीं है, जो लीड के पास नहीं जाना चाहिए। ये थोड़ा सा लगा लिया, लगाने पास इसको हम अब इससे लगा लेंगे, ठीक है। यहाँ पे वैसे ही लगाना है जैसे खुला है, ठीक है। चलिए ये देखिए लगा लिया। तो बाद ये जो स्क्रू होता है, स्क्रू को आपको लगाने हैं आप। चलिए बहुत ही प्रॉब्लम कर रहा है ये ठीक ठाक नहीं लगा, चुकमुक जो है वो ख़राब हो चुका है। चलिए फिर से लगा लेता हूँ। ऐसा है कुछ देता है जो काम ही नहीं करता। ऐसे देखिए लगा लिया। लगाने के बाद एक स्क्रू है, एक वॉशर भी है, ठीक है। उसके बाद इसको टाइट कर देंगे, ठीक है। ऐसे देखिए लगा लिया, लगा रहा हूँ, ठीक है। ऐसे सुबह का टाइम है इसलिए बहुत शोर हो रहा है, ठीक है। चलिए ये देखिए हमने ये लगा लिया, देखिए ये टाइट कर दिया। करने के बाद इसको हम सोल्डरिंग कर देंगे, इसको सोल्डरिंग कर देंगे। इसे कहाँ पे रखेंगे, ठीक है। ऐसे रख के इसको सोल्डरिंग कर देंगे। सोल्डरिंग करने के बाद देखेंगे ये नॉइस हो रहा है क्या। नॉइस थोड़ा सा होगा, ज़्यादा नहीं होगा, ये थोड़ा सा होगा, ठीक है। ये आपका सोल्डरिंग कर रहा हूँ। सोल्डरिंग हो गया, ठीक है। चलिए इसको पहले करंट में लगा के देखता हूँ, उसके बाद में लगाएंगे बोर्ड के साथ। अभी इसको छोड़ के रखता हूँ यहाँ पे, ठीक है। नॉइज़ हो रहा है कि नहीं वो हम देखेंगे, ठीक है। चलिए करंट पर हमने ये लगा दिया, देखिए नॉइज़ अभी देखिए। पहले क्या होता था, साथ ही साथ नॉइज़ शुरू हो जाता था, अभी कि नॉइज़ नहीं है, ठीक है। देखिए नॉइज़ ख़त्म हो गया। उसके बाद देखिए स्पीकर लगाएंगे, एक एक करके स्पीकर लगाएंगे। कौन सा वाला नॉइज़ हो रहा है देखता हूँ। देखिए नॉइज़ नहीं है, ठीक है। दूसरा वाला लगाएंगे, देखिए उससे नॉइज़ कुछ नहीं सुनाई नहीं दे रहा है। तीसरा वाला लगाएंगे जो एस आर होता है, देखिए उसको भी नॉइज़ नहीं है। और चौथा वाला लगाएंगे, देखिए नॉइज़ कुछ भी, थोड़ा टाइम रखेंगे, देखता हूँ नॉइज़ हो रहा है कि नहीं, ठीक है। प्रॉब्लम है नॉइज़, जो एक साउंड हो रहा है ऊपर का, ज़्यादा के ज़्यादा साउंड हो रहा था, वही प्रॉब्लम है। देखिए थोड़ा सा होगा, एकदम से थोड़ा सा वो होता है। चलिए हम इनपुट ये जो ऑक्स केबल है वो हम लगा देता हूँ। लगाने के बाद देखिए ऑक्स केबल जब लगाया है, आपका ऑक्स केबल लगाना आपको लैपटॉप में लगा रखा है, इसलिए थोड़ा सा साउंड हो रहा था, ठीक है। देखिए अभी साउंड सुनाई दे रहा है, देखिए ऐसे साउंड होता है। ये आपका दिल्ली का है, ये साउंड आप इससे कम नहीं कर सकते, ऐसे साउंड होता है, ठीक है। देखिए इसको चार्ज करेंगे तो कितनी साउंड हो रहा है, ठीक है। मतलब आपका ऊपर का जो नॉइज़ है वो हट गया और थोड़ा सा स्पीकर का साउंड होता है, ठीक है। चलिए इसको हम थोड़ा सा बजा के देखता हूँ, ठीक है। देखिए ये लगा लिया, उसके बाद थोड़ा बजा के देखता हूँ। देखिए मतलब देखिए ऊपर का साउंड नहीं है, ये प्रॉब्लम तो सॉल्व आउट हो चुका है। थैंक यू वॉचिंग माय वीडियो। इस वीडियो को अच्छा लगे तो सब्सक्राइब, लाइक और कमेंट जरूर करना। और आपका कोई भी प्रॉब्लम होगा तो आपको कमेंट सेक्शन में बताना, हम कोशिश करेंगे उसको सॉल्व करने के लिए। थैंक यू।